आप यहाँ से गए तो तभी आ गया, खड़े में भी आता, हमें पता ना आ रहा है। वीडियो भी रिकॉर्ड करके दिखा दूँगा तो मैं, ये देखो। हेलो गाइस, वन सेकंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वीकेडी ब्लॉग्स। ऑफ गाइस आप सभी लोग भाई अच्छे होंगे और अच्छे रहने। तो फाइनली गाइस आज हम जा रहे हैं भाई बेताल की 6 सर्विस करवाने। यस भाई, हमने इसको चलाया है 15,000 रुपये इसका मैक्स लिमिट था कि 15,000 के बाद आपको चलानी नहीं होती, लगभग करवाई लो। तो अभी चक्कर भाई 15,096 किलोमीटर हो चुका। तो आप मान लो भाई लगभग हमने इसको गाइस 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा चला लिया। एक्स्ट्रा इसलिए हुआ क्योंकि भाई इसको मैं पिछले से पिछले संडे राइड पे ले गया, प्लस मोटो जीपी हम देखने गए थे तो बेताल को भाई लेके गया, इसलिए भाई अपना डिले हो गया, वरना मैं डिले नहीं कर रहा। तो फाइनली गाइस आज मुझे टाइम मिला, और ऐसा नहीं है कि भाई हम डिले हो रहे तो डिले होने दे रहे हैं। इससे पहले जस्ट अपना संडे राइड था, उस दिन मैं अपनी बेताल को भाई लेके नहीं गया था, घर पे ही था, मोहित भाई के साथ गया था मैं पिलियन में। डिले हो गया, वरना आपका भाई टाइम टू टाइम सर्विस करवाता है। और वैसे भी ये टाइम टू टाइम है, जैसे कि आप 500 किलोमीटर पहले सर्विस करवाते हो ना, चाहे आप 500 पे करवा लो, जरूरत पड़ती है तो 450 या फिर 400 पे करवा ले, तो उस तरीके से भाई आपका 150 किलोमीटर एक्स्ट्रा चल जाता है। उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बस ये है कि ज़्यादा नहीं चलाना चाहिए। तो इस तरीके से भाई आज अपने को टाइम मिला। आज है गाइस अपना मंडे है, यस मंडे है। तो आज फाइनली मैं जा रहा हूँ, सुबह सुबह ही 10 बजने वाला अपना, और हम निकल चुके भाई सर्विस सेंटर की साइड। डिस्टेंस की बात करें तो भाई बच रहा है अपना 6 किलोमीटर, 6.9 किलोमीटर बेताल का। देखते गाइस कैसी सर्विस होती है। प्लस जो सबसे मेन मुझे भाई क्वेरी है कि भाई कितना खर्चा आएगा अपना छठे सर्विस में, जो कि गाड़ी चल चुकी है भाई 15,097 किलोमीटर। तो आप मान लो भाई मोटा मोटा 15,000 किलोमीटर गाड़ी अपना चल चुका, और छठा सर्विस गाइस हम करवा रहे हैं 15,000 किलोमीटर चलने के बाद। तो लेट्स सी गाइस कितना भाई पैसा आता है। मेनली भाई चेंजेस की बात करें तो गाइस मैंने लगभग सारा चेंजेस के अंदर भाई 5वें सर्विस में करवा दिया, जो कि अपना बिल काफ़ी महंगा बैठा था। इसलिए भाई मेरे को उम्मीद है कि इस बार कम पैसा लगे, क्योंकि इसके अंदर अपना भाई डिस्क फ्रंट वाला भाई चेंज है, पिछला वाला डिस्क ब्रेक भाई पिछली बार हमने चेंज करवाया है, इसका एयर फिल्टर हो गया वो चेंज करवा दिया है, फ्यूल इंजेक्टर की क्लीनिंग हो, थ्रॉटल बॉडी क्लीन हो, सब कुछ क्लीन करवा रखा है। बस इस बार अपने को करवाना ओनली इंजन ऑयल चेंज, और मेरे को स्पार्क प्लग चेंज करवाना है। स्पार्क प्लग काफ़ी दिनों से मैंने नहीं करवाया, जब से गाड़ी आई है ना, वही वाला गाइस अभी तक स्टॉक स्पार्क प्लग इसके अंदर चल रहा है। तो मैं चाहता हूँ भाई इसका स्पार्क प्लग चेंज हो जाए, ताकि अपने को कभी भी सेल्फ का दिक्कत ना। और कंपनी वालों ने भाई चेंज वेंज नहीं किया, क्योंकि सही था अपना स्पार्क प्लग अभी भी अच्छे से काम कर रहा है। बट मैं चाहता हूँ भाई चेंज करवा लूँ, क्योंकि सिर्फ 105 या कुछ रुपये का आता था, क्यों ना भाई चेंज करवाया जाए स्पार्क प्लग को। तो मैं करवाने वाला भाई स्पार्क प्लग चेंज, इंजन ऑयल चेंज अपना, और जो इंजन में ऑयल डलता है उसका पैसा लगेगा। और बाकी जो लेबर चार्ज हो गया, हमने AMC ले रखा है, तो लेबर चार्ज तो मेरे हिसाब से नहीं लगेगा, और जो पार्ट डलेंगे भाई इसमें 5% डिस्काउंट है। बट जो सबसे मेन प्रॉब्लम गाइस यहाँ पे करना, और सबसे बड़ी काम है इसके अंदर भाई, इंजन का हल्का सा जो साउंड आता है हमेशा, आपको मैं सुना दूंगा, गाड़ी कंडीशन भी दिखा दूंगा। जो संडे राइड हमने किया ना भाई मड वाला, जो हमने गए थे भाई, कहाँ पे गए थे, हम गए थे गाइस परसोन टेम्पल। हाँ, परसोन टेम्पल में जो ऑफ रोडिंग की थी भाई, उसके बाद से धोया नहीं, क्योंकि भाई मुझे सर्विस कराना था, दैट्स वाई कि गाइस मैंने इसको धोया नहीं। और हमने भाई इसको ऐसे ही रखे पड़े ताकि सर्विस में जाए अच्छे से वॉशिंग हो जाए, खुद से उतना अच्छे से नहीं हो पाता, और सर्विस हो जाएगी, इसलिए भाई मैंने वॉशिंग भी नहीं किया। तो गाड़ी काफ़ी गंदी हो रही है, और मैं इसको घिसा भी नहीं सूखे कपड़े से, क्योंकि स्क्रैच आएगा। तो एक बार मैं आपको कंडीशन इसकी दिखा दूंगा बेताल की। मुझसे गाइस अभी पूछो कि भाई छठे सर्विस में आपका क्या क्या आगे प्रॉब्लम अभी देखने को मिल रहा है। 15,000 किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है, तो गाइस इसके अंदर भाई कोई सा भी प्रॉब्लम नहीं है। पिकअप को लेकर, टॉप एंड को लेकर, भाई टॉप एंड तो मान लो उतना ही रहता है, 102, 3, 4 मैक्स टू मैक्स जाती है। इंजन का जो साउंड आ रहा है उसको मुझे हटवाना है। इससे पिछले भी आपको याद होगा 5वें सर्विस भाई हमने रिपेयर करवाया था, जो कि वारंटी में 5 साल की वारंटी होता है। आपको मैं पहले बता दूँ भाई, इंजन पे आपको मिलता है 5 ईयर की वारंटी। इंजन का कोई भी काम आता है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट करके देंगे वो लोग। देखो कितना दूर बच गया, और बस 5 किलोमीटर गाइस हो रहा है यहाँ से। भाई आपका भाई गाइस हर जगह ट्राई कर रहा है, जहाँ बेस्ट मिलेगा ना बेताल की सर्विस, और जहाँ अच्छे करते भाई वहीं से करवाएंगे। जरूरी नहीं है कि भाई जो खराब कर रहा है वहीं करो। भाई पिछली बार 3 दिन बाइक रख लिया बंदे ने। एंड गाइस आप लोग भाई काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे भाई लॉन्ग राइड को लेकर, जो अपना मसूरी वाला प्लान था भाई, याद है, मुझे याद है भाई। हम चाहते जितनी जल्दी हो जाए उतनी जल्दी निकल जाए, बट जैसे गाइस आपको पता है कि भाई काफ़ी ज़्यादा थोड़ा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि इसका जो बजट है ना भाई 3,000 के प्लस जा रहा है, और उतना पैसा गाइस अरेंज नहीं हो पा रहा भाई। पेट्रोल का खर्चा सारा चीज़ मैनेज करने के बाद जो पैसे बच रहे हैं ना, बहुत कम बच रहे हैं, मुश्किल से 1,000-1,500 बच रहे हैं मेरे पास भी, और फिर जितने अपने ग्रुप के राइडर है सभी के पास। तो इसीलिए भाई थोड़ा सा अपना लॉन्ग राइड डिले हो रहा है, क्योंकि जो अपना 5वां सर्विस मैंने करवाया था ना, थोड़ा बजट वहीं बिगड़ गया था। कितना लगा था अपना 3200 या 3,000 के प्लस लग गया था। तो भाई जब पैसे ज़्यादा लग जाता है ना भाई सर्विस में, जो हमारा भाई प्लान होता है, बजट होता है, अपना सेविंग करे चलते ना राइड के लिए, वो सारा वहीं पे लगाना पड़ता था थोड़ा, इसलिए डिले होते रहता। आई नो गाइस, मुझे याद है, करना आप लोग टेंशन मत लेना भाई। ट्रैफिक पुलिस वाले दबा के चलान चल रहा है, 3, 4 कितने सारे खूबसूरत ट्रैफिक वाले का भी खूबसूरत तो भाई चलान काट देंगे ना लोग। तो ये चक्कर भाई पहुंच चुके भाई TVS मायापुरी।
चलो भाई यहाँ खड़ी करते हैं, देन बोलते भैया को सर्विस के लिए। अभी तो लग रहा है मेरे को कम बंदे आए, लेकिन भाई करवाना अपना जल्दी जल्दी, अच्छी बात है कम बंदे आए हो तो। सिक्स सर्विस है अभी इसकी, 6 सर्विस। हाँ 6 तो 4 ही फ्री मिलते हैं। हाँ हाँ बढ़िया। तो अभी जा रहा है भाई बेताल चेकिंग के लिए। जो इंजन का साउंड हो रहा है चला के देखेंगे। वैसे तो रनिंग में भी आ रहा है, बट चलाने में भी आ रहा है। तो आप यहीं से जब भी आ गया था साउंड है ना, आ रहा ना? आप यहाँ से गए तो तभी आ गया, खड़े में भी आता, हमें पता ना आ रहा है। वीडियो भी रिकॉर्ड करके दिखा दूंगा तो मैं। ये देखो यहीं रुकना, ये देखो ये साउंड जो बोल रहा हूँ, ये तो ऑटोमेटिक गेयर का तो आएगा आवाज़। और एंटोक में नहीं आता, बगल में ये बुला लूँ मैं। और फर्स्ट टाइम है ये ओवीडी चेक हो रहा है, क्योंकि इससे पहले कभी नहीं हुआ था। तो अभी चेक करवाता, अगर कोई भी इसका इंजन फंक्शन में इशू होगा, जो भी एरर होंगे वो सब क्लियर हो जाएगा। तो लेट्स सी द नेक्स्ट डे। यहाँ पे भाई बेताल अपनी वॉशिंग हो चुकी है। सर्विस काफ़ी कम कॉस्ट आया, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये चेक करो, सिर्फ हमें 2 काम करवाया इसके अंदर, जो कि भाई इंजन ऑयल चेंज हो गया अपना, और क्या बोलते हैं क्लच की ग्रीसिंग हो गई। जो साउंड था, साउंड भी मीडियम कम हुआ, पूरा कम नहीं हुआ है मैं बोलूँगा। मैं बिल देखो बैठा सिर्फ 750 रुपये। चेक करो, इससे पहले हमने सारे काम करवा लिए थे। जो इसका फ्रंट ब्रेक शू हो गया, बैक ब्रेक शू हो गया, दोनों चेंज है 5 सर्विस में। इसका एयर फिल्टर हो गया, जो भी चेंज करने वाले थे पार्ट सारे हमने पहले ही चेंज करवा। दैट्स वाई कि हमारा जो छठा सर्विस है काफ़ी ज़्यादा कम आया, और आना भी चाहिए, क्योंकि भाई लॉन्ग राइड अपने को करना है ना। तो अभी भाई 3000 किलोमीटर इसको रन करते हैं। इसके बाद जो सर्विस आएगा ना भाई, उसका करवाएंगे भाई इसका साउंड का काम। और हैशटैग भाई भी अपने यहाँ पे जो कि बगल में थे, बुला लिया भाई, मायापुरी में रहते हैं। तो अभी भाई रखते हैं इसको बैग में, देन गाइज निकलते हैं घर की साइड। सर्विस का एक्सपीरियंस मुझसे पूछो तो भाई ये भी बिल्कुल नाखुश के बराबर ही है। सोच के रहते भाई प्रॉपर साउंड निकल जाएगा इंजन का, बट इंजन का साउंड गया ही नहीं बेताल में से। वो लोग बोल रहे कॉमन साउंड है, कॉमन साउंड है। इसलिए बोलता हूँ भाई कि TVS का तो गाड़ी नो डाउट अच्छा होता है, लेकिन जो आफ्टर सेल सर्विस होता है ना, दिमाग ख़राब हो रहा है मेरा। वो बोले साउंड सभी में आता है, बट उनकी हज़ार भाई 45,000 किलोमीटर का ये गाड़ी चली। हैशटैग की रेस XP है, फिर और भी है रेस एडिशन ये गाड़ी है। हमारे ग्रुप में और भी है, XP भी है, XT भी है। किसी में से इस तरीके का साउंड नहीं आता, बट इसमें आ रहा है। वो बोल रहे नहीं भाई कॉमन है, इसमें सब में साउंड आता है इंजन का, ये रहेगा। वही वाला सीन भाई, अलग अलग सर्विस सेंटर में अलग अलग हाल होता है। बट कोई नहीं गाइस, इसको करवाएंगे भाई प्रॉपर तरीके से ठीक। और इस बार जहाँ भी जाऊँगा मैं, जहाँ भी जाऊँगा ना भाई, वहाँ पे जाएंगे जहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ा भाई स्टोर हो, मतलब इतना पुराना, और इसका रिव्यू बहुत ज़्यादा तगड़ा होना चाहिए। जैसे कि मान लो इसका रिव्यू होना चाहिए भाई 1000 प्लस होना चाहिए, या फिर रेटिंग जो भी है काफ़ी बड़ा स्टोर होना चाहिए। चाहे वो कहीं पे, अभी मेरे दिमाग में एक आ रहा है डाबरी में है, डाबरी में काफ़ी बड़ा स्टोर है TVS का। मैंने हर सर्विस सेंटर भाई ट्राई कर लिया, हर बार मैं अलग ट्राई करता हूँ कि भाई अच्छे से हो जाए। मैं पिछली बार वाले पे चले आता, बट वहाँ पे क्या किया भाई, गाड़ी उन्होंने 3 दिन के लिए गाड़ी रख ली मेरी, फिर भाई टाइम लगाते हैं, इसलिए मैं वहाँ पे नहीं गया। सबरवाल मोती नगर वाले पे मुझे लगा यहाँ पे अच्छा हो जाएगा, बट यहाँ पे तो भाई सर्विस हुआ, लेकिन वही है अपना साउंड का भाई दिक्कत अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। समझ में नहीं आ रहा कब जाएगा कब नहीं जाएगा। वहाँ हैशटैग की स्कूटी आप चेक करो भाई, 45,000 किलोमीटर चल चुका है, 3 साल पुराना है, जब जाके साउंड नहीं आता। हमारी स्कूटी को 1 साल हुआ, 15,000 किलोमीटर है, फिर जाके साउंड आ रहा है। और साउंड बोलते हैं भाई नॉर्मल है, पता नहीं क्या ही कर रहे हैं लोग। बट कोई नहीं, अपना सर्विस हो गया, अब भाई लॉन्ग राइड हम कर सकते हैं। लॉन्ग राइड को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। जस्ट अपने को प्लानिंग करनी है और निकल जाना भाई मसूरी राइड के लिए। जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी करवाएंगे। और ये सारा राइड करने के बाद जो अपना 3000 किलोमीटर कंप्लीट होगा, लगभग 1-2 महीने के अंदर ही कर देंगे हम, तो पता है चलाते राइड तो आराम से हो जाएगा। फिर जो अपनी 7वीं सर्विस होगी, उसमें भाई प्रॉपर जाके मैं इसको करवाने वाला हूँ। अगर जिसने नहीं किया भाई पहले पूछ लेंगे, अगर वो लोग नहीं करेंगे तो वहाँ पे गाड़ी मैं दूंगा ही नहीं। पहले कंफर्मेशन करूँगा कि भाई ये साउंड जाएगा नहीं जाएगा, पहले बताओ। अगर बोलते हैं हाँ चले जाएगा, फिर जाके वहाँ पे सर्विस गाड़ी दूंगा, वरना गाड़ी नहीं जाएगी सर्विस पे। देखते फिर क्या होगा क्या नहीं। बट बहुत हो गया इसका, अभी तो बिल्कुल साउंड नहीं है। बट वही हाई ड्राइविंग पे आएगा और प्रॉपर तरीके से भाई पता चल पाएगा जब मैं अभी गाड़ी भगाऊंगा ना खाली रोड पे, जब मुझे आइडिया होगा कि भाई कितना साउंड कम हुआ कितना नहीं हुआ है। तो गाइस इस वीडियो को यहीं पे एंड करना चाहूँगा, जो कि अपना छठा सर्विस था TVS का, जो कि फाइनली हो चुका है। इस बार काफ़ी कम काम हुआ था, क्योंकि काम था ही नहीं अपने पास, पैसे भी कम लगे हैं सर्विस में, ओनली 750 रुपये। तो ये ठीक है कि भाई पैसे कम लगे, बट ज़्यादा काम भी नहीं करवाया इसलिए कम लगे थे। और एक्सपीरियंस की पूछो तो भाई ना के बराबर है। वही एक्सपीरियंस नहीं बोलूँगा कि मेरा अच्छा था, क्योंकि जैसा मैं सोच के गया था वैसा हुआ ही नहीं, साउंड नहीं गया, तो कई बात का एक्सपीरियंस होगा। तो गाइस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हो। आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना,
चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं गाइस किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस टेक केयर एंड ऑलवेज कीप स्माइलिंग।